ये काम हो रहा है कुचैरी का आज माशाल्लाह। ये देखें अभी तक ये सारा ये कंप्लीट हो गया है, ये सारा तकरीबन कंप्लीट हो गया। ये ब्रिज बन गया है, लाइटें भी इसकी वो लाइटें वगैरह भी लगी हैं ये सारी, और ये ज़ोर से काम जारी है। ये अभी बन रहा है, गाड़ी शाड़ी खड़ी हैं सारी। ये ब्रिज बन रहा है, एक ये सामने बन रहा है ये वाला, अंदर का सेक्शन है ये मज़दूर वगैरह लगे हुए सारे, ये बन लग रहा है, ये सारा वर्क हो रहा है और ये एक्टिविटी चल रही है सारी। उम्मीद है ये कह तो रहे हैं कि एंड ऑफ अप्रैल में तैयार हो जाएगा, क्योंकि कहते हैं रोड बनाना मुश्किल नहीं है, ये ब्रिजेज़ के काम रहते हैं। ये चल रहा है ये सारा काम हो रहा है। ये लोग गुजर रहे हैं रास्ते के। ये ट्रेंच बन रही है अंडरग्राउंड को खींचेगी। ये और ये अंडर का सेक्शन है जो हो रही है, ये बन रही है। ये सारा बन रहा है, वर्किंग जारी है बहुत ज़्यादा।